एबे आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर पाणीपाग को नहीं एक बड़ खबर सामना आसी। तेबे बर्तमान जहाँकि सूचना मिलूँ लघुचाप प्रभाव में मेघुआ पाग 3 दिन पर्यंत विभिन्न स्थान में बिजुली घड़घड़ी सह प्रबल वर्षा होवार संभावना रही। तेबे एने केउं सब जिला को केते मात्रा विपद रही से नहीं भिडियो संपूर्ण अपडेट जाना, किंतु ता पूर्व भिडियो को गोटे लाइक करूँ और भिडियो को आपण सांगसाथी मान अधिक अधिक मात्रा शेयर करूँ। जदि आम चैनल आप प्रथम थर भिडियो देखते ताहले एबे ही चैनल को सब्सक्राइब करी पाखर थिबा बेल आइकन को प्रेस करी ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर रखंतु। एवं आपण माने एही भिडियोटी को केउं जिल्लारू देखुचंती हमको निहाती भाबरे गोटिए कमेंट करी जणांतु। पाणीपाग विभाग पक्षर मिलिथिबा सूचना अनुसार बंगोपसागर सृष्टि होइतिबा लघुचाप प्रभाव में राज्यर विभिन्न स्थान में मेघुआ पाग लगी रही। आकाश मेघाच्छन्न हेतु तापमात्रा मध्य तळमुआ होइछि। जदिओ एही लघुचापर कौनसी सीधा सड़क प्रभाव ओडिशा पर पड़िबो नहीं, मात्र यह द्वारा राज्य में तातीर आश्वस्ति मिली। अन्यपटे लघुचाप प्रभाव में राज्य को जलीय बाष्पूर्ण वायुर प्रभाव वृद्धि संभावना थिबारु राज्य में 3 दिन पर्यंत विभिन्न स्थान में बिजुली घड़घड़ी सहित वर्षा होवार संभावना रही। सेहीपरि शुक्रवार अर्थात आज उपकूल और उत्तर आभ्यंतरीण ओडिशार 25 जिले में यही स्थिति सृष्टि होवार आशंका करी पाणीपाग केन्द्र यही सब जिलागुड़िक येलो वार्निंग जारी करिछि। सेथिरे 19 जिले में 40 ରୁ 50 किमी बेगर पवन बहिबा सह हालुकारु मध्यम धरणर वर्षा होवार संभावना रही। कंधमाल, कलाहांडी, नवरंगपुर, कोरापुट, मालकानगिरी और रायगड़ा जिले में 30 ରୁ 40 किमी बेगर पवन बहिबा सह बिजुली घड़घड़ी होवार संभावना रही बोली पाणीपाग केन्द्र पक्षर कहुଯାଇଛି। सेथिपई आपण माने सतर्क रुहंतु। ब्यूरो रिपोर्ट, जागरण टीवी।